नमस्कार प्रधानमंत्री जी आपका बहुत धन्यवाद शुभारंभ प्रथमे अपना के जाना ही आप एक बड़ा दायित्व निभाने जा रही है इस समय कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है और आपका हाथ मेरे सर पे है मेरा संदेश कली का माँ बहन के सर पे आपका हाथ आप तो हमारे लिए भगवान समान है लग रहा है राम जी हमारा साथ है और राम जी का हाथ तो हमारा सर पे है ऐसा है इन माताओं बहनों का हाथ मेरे सर पे है रेखा जी मुझे आपका मैसेज मिला था मैं यथासम्भव कोशिश करता हूं कि बीजेपी कार्यकर्ताओं से बात करता रहूं मैं जानता हूं आप बंगाल की विपरीत राजनीतिक परिस्थितियों में प्रचार कर रही हैं जब आपका नाम घोषित हुआ तो क्या माहौल क्या था क्या लगा लोगों का आपको क्या क्या परिस्थितियों का सामना भी करना पड़ता होगा क्या हो रहा है मैं जरा पूरा चित्र समझना चाहता हूँ हमारी साथ जो दुर्घटना घटी थी हम तो बहुत दुर्भाग्यशाली हम का माँ बहन नहीं है पुरा का जो माँ बहन है सब एक सवानी हुई है और हमारी साथ जो हुई उनकी तो जेल हुई ईडी की याद चला गया और हम चाहती है उनकी सजा मिले और हाँ, हमारा इधर जो दो साल से वोट हम इलेक्शन नहीं दे पाई हम चाहती है पूरा सुरक्षा के साथ वोट दे पाए हम वोट दे पाएंगे इस की माँ बहन और भी खुश होगा और आपका बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि आप हमारे साथ आए नहीं मुझे पूरा विश्वास है आपकी बात इलेक्शन कमीशन तक जरूर पहुंचेगी और इलेक्शन कमीशन सभी मतदाता मतदान कर पाए इसके लिए पूरा प्रबंध करेगा और इलेक्शन कमीशन निष्पक्ष मतदान हो इसके लिए हमेशा प्रतिबद्ध होता है हम भी आशा करेंगे इलेक्शन कमीशन आपकी पीड़ा समझे कि आपने 2011 से आपने वोट नहीं दिया है तो ये बहुत ही दुखद बात है कि बंगाल में किस प्रकार से सरकारों ने व्यवहार किया है लेकिन रेखा जी जब ये आपका नाम घोषित हुआ आपको चुनाव में कैंडिडेट बनाया वो जब समाचार मिला तो आपके पड़ोस में अड़ोस में और आप जो इतना बड़ी लड़ाई लड़ी हो सब में क्या मैसेज गया सबका कैसा रिस्पांस है सब लोग खुश है दो चार टीएमसी की जो माँ बहन थे उन्होंने विरोध किया उन्होंने अभी मान लिया और उन्होंने भी फिर से हमारे पास मैसेज वीडियो कॉल से मैसेज भेजा उन लोगों ने जो किया वो तो, तो टीएमसी की बुलाने पर किया है उन्होंने जोर जबरदस्ती कार्रवाई गई है और नहीं होगा जो किया है उनके लिए उन्होंने माफी मांग रही है तो हमारे कोई उनका ऊपर कोई दुश्मनी नहीं है क्योंकि वो हमारे माँ बहन हमारी भाई बाप है हम तो सबके लिए लड़ेंगे क्योंकि उन्होंने हमारे लिए लड़ रही है हम उनके लिए लड़ेंगे जो जमीन जो सम्मान लौटाए जाए इसके लिए पूरा कोशिश करेंगे रेखा जी अभी जो मैं सुन रहा हूँ आपको मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी ने आपको उम्मीदवार बना करके बहुत बड़ा काम किया है क्योंकि राजनीति में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो ये कहेंगे जिसने आपका विरोध किया उसका भी भला हो और मैं सुन रहा हूं अभी तो आप चुनाव के मैदान में उतरी हो और आप कह रही हो कि टीएमसी के जिन लोगों ने मेरे खिलाफ किया है उनका भी अन्याय के खिलाफ मैं लड़ूंगी ये आप बहुत बड़ी बात बता रही हो और मैं सच बताता हूं देश जब जानेगा कि रेखा पात्रा इस विचार के रखती है और सारा देश आप पर गर्व करेगा मुझे बहुत अच्छा लगा आपके विचार सुनकर के रेखा जी मुझे पता लगा है कि में जनता विशेष रूप से महिलाएं आपको बहुत दे रही हैं और अब जब चुनाव के मैदान में उतरी हैं तो अब क्या वातावरण है उनकी घर की बेटी हूँ मैं और उन्होंने मुझे चाहती है ये सुनकर बहुत खुश हूँ मैं और इलेक्शन पे उतर के हमें लग रहा है उनका पूरा सपोर्ट मिलेगा मुझे और उन्होंने जब पूरा सपोर्ट करेंगे तब तो ना हम उनके लिए और भी कुछ कर पाएंगे और हम भी गरीबी गरीब घर गर की लड़की हूँ किसी की घर की बेटी बहू हूँ तो यही बोलूंगा मेरे पति भी तमिलनाडु चेन्नई उधर काम करती है हमारा फैमिली में बहुत दुख बहुत परिश्रम करके उनका हमारा संसार चलती है तो हम चाहेंगे सबके लिए कुछ ऐसे करेंगे जो बाहर ना जाना पड़े सबको इधर कंपनी मिले इधर काम करे और हमारा इधर से बंगाल से बाहर ना जाना पड़े इसलिए हम पूरा कोशिश करेंगे दे, आपका ये जो आत्मविश्वास है ना आप जरूर दिल्ली पहुँचोगी और आप जरूर चुनाव जीत करके आओगी रेखा जी संदेश खाली में आपने इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी है आप एक प्रकार से शक्ति स्वरूपा है आपने इतने ताकतवर लोगों को जेल भेज दिया आपको अंदाजा है कि आपने कितने बड़े साहस का काम किया है हमारा संदेश कली की माँ बहन की पूरा सपोर्ट थी इसलिए हम ये कर पाए सब और उनकी सपोर्ट से आगे भी रास्ता चलेंगे हम और उनकी साथ लेकर चलेंगे रास्ते हम राम जी की तरह एक भाई एक बाप हमारी मिला है तो हम आपका छोटे बेटी की तरह हमारा साथ रहेगा रेखा जी हम सब मिलकर के माताओं बहनों के सम्मान के लिए और सिर्फ बशीरात ने पूरे बंगाल के लिए वहाँ के सम्मान के लिए वहाँ के गौरव के लिए हमारी ये लड़ाई है और आप तो एक मेहनत कष्ट परिवार से हैं बहुत मजदूरी करके गुजारा करती हैं और इतना बड़ा सार्वजनिक जीवन का जिम्मा मिला है बहुत बड़ा अंतर आया होगा लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि मैं पूरी तरह आप लोगों के साथ रहूंगा व्यक्तिगत रूप से भी मैं आप सबकी चिंता करूंगा অ্যাপ্লায়েন্সে যত জিনিস আছে সবই পাচ্ছে খুবই কমে মধ্যে এখন সিক্সটি পারসেন্ট অফ চলছে নয়টি গরিবপুর চোমাথা এটা করছে বা কেসি রাইড হাউস আছে ট্রেডিশনাল হোক বা ট্রেন্ডি নারী পুজো মানে প্রিয় গোপাল বিষয় কলকাতায় আর জেলায় জেলায় বালাজি মোবাইল প্লাজা কাছটাপাড়া স্টেশন রোড কেজিআর পথ একেবারে গান্ধী মোড়ের কাছে কাছটাপাড়া উত্তর চব্বিশ পরগনা মোবাইল ফোনে যোগাযোগ সেভেন এবং এইট ওয়ান বালাজি মোবাইল প্লাজাতে পাবেন স্যামসাং নোকিয়া ওপো ভিভো রেডমি রিয়েলমি এবং রিলায়েন্স জিও ইত্যাদি ব্র্যান্ডেড মোবাইল ফোন এছাড়া মোবাইলের যাবতীয় এক্সেসরিস বালাজি মোবাইল প্লাজা বালাজি মোবাইল প্লাজা বালাজি মোবাইল প্লাজা